कभी आपने किचन में एक चीज़ पर नोटिस किया है कि जो गैस सिलेंडर आप यूज़ करते हो वो लाल रंग का क्यों होता है, वो कोई दूसरे रंग का क्यों नहीं होता है? अगर आप भी जानना चाहते हो तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखना और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो लाल रंग का यूज़ करने का एक कारण ये है कि लाल रंग को एक खतरे का साइन माना गया है। सिलेंडरों में एलपीजी गैस भरी होती है और इस गैस को अगर ध्यान से यूज़ नहीं किया जाए तो कोई बड़ी दुर्घटना हो सकती है। इसीलिए एलपीजी के सिलेंडरों पर लाल कलर किया जाता है ताकि लोग इसे बहुत ही ध्यान से इस्तेमाल करें और इसका यूज़ करते वक्त कोई लापरवाही ना करें।